रस्मी से चाइनीज मोमोज बेचा है बस स्टैंड पर। आज भाई हम करनाल में घूम रहे हैं। ये करनाल में अरे तेरी बहन के ब्लॉग्स ने बोले कर दिया हम दो भाई। यू देख हमारा यूट्यूबर है। अरे भाई आज एक भाई आ रखा हमारे साथ। ये सबसे बेकार बंदा है हमारा। ये आशिक है, आशिक सबसे तगड़ा आशिक है। इसको ये आशिक नहीं है भाई अभी साहब, हम सबसे तगड़े आशिक ऐसे नहीं। ये भी हम बस इसको ई रिक्शा में बिठाने वाले हैं क्योंकि गाड़ी का तेल हो गया ख़त्म। ये देखिए गाड़ी इसकी एक डंडी रहेगी भाई, ब्लिंक कर रही है ये। और अब हम इसको यहीं छोड़ देंगे। ये फायर ब्रिगेड है करनाल की। हट जा भाई गाड़ी वाले ट्रैक्टर वाले। ये फायर ब्रिगेड है जी हमारे करनाल की। और भाई आज हम ये है हमारे यहाँ का 500 गेट।